हाय फ्रेंड, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ रेडमी का नोट 7। दोस्तों, ये रेडमी का नोट 7 है जिसमें प्रॉब्लम ये है कि इसके स्पीकर में बहुत ही कम साउंड आ रही है। इसके स्पीकर में बहुत कम साउंड आ रही है। दोस्तों, आज इसको मैं आपको बना के दिखाऊंगा। आप देखिए, यहाँ पर सेटिंग में मैं जा रहा हूँ, साउंड सेटिंग में जा रहा हूँ। यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ, जितना भी वॉल्यूम बढ़ा लीजिए दोस्तों, लेकिन साउंड जो है बहुत ही कम आ रही है, एकदम धीरे धीरे आ रही है। तो दोस्तों, इसे कैसे बनाना है आज मैं आपको बताऊंगा, तो मेरे वीडियो को एंड तक देखें, लास्ट तक देखें। अगर आपने मेरे चैनल शिवम मोबाइल टेक प्लस को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबा के मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबाएं और ऑल पे भी क्लिक कर दे, ताकि जब भी मैं नया वीडियो लेकर आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इसका बैक पैनल जो है ग्लास का बना हुआ है। तो इस मोबाइल को खोलने के लिए सबसे पहले इसके बैक पैनल पर लगे हुए ग्लास के कोने कोने को हल्का हल्का हीट करेंगे हॉट मशीन से। ठीक है दोस्तों, उसके बाद इसे हल्का सा उठाएंगे इसके कोने को, और प्लास्टिक पेपर की मदद से धीरे धीरे इसे खोलने की कोशिश करेंगे। ये रिमूवल ग्लू हम लोग लगा दिए हैं। अब धीरे धीरे जो है रिमूवल ग्लू लगाते हुए इस प्लास्टिक के पेपर को चारों तरफ धीरे धीरे घुमाएंगे। ठीक है दोस्तों, बहुत ही सावधानी से आपको यह पेपर घुमाना है, क्योंकि फिंगरप्रिंट्स के जो पत्ते होते हैं उसके कट जाने का डर रहता है यहाँ पर, इसीलिए आपको जो है बहुत ही सावधानी बरतनी होगी यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, अब धीरे से इसे ओपन करेंगे। देख सकते हैं, ठीक है, देखिए फिंगरप्रिंट लगा, उसको बचाते हुए हम लोग इसे ओपन कर लिए। ठीक है दोस्तों, अब क्या करेंगे, इसका स्पीकर जो है दोस्तों नीचे में रहता है, तो नीचे वाले जो स्पीकर बॉक्स है उसको मैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल ले रहा हूँ। चलिए, हमारा जो है बॉक्स जो है खुल चुका है। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, ये जो है दोस्तों स्पीकर है, यहाँ से ही साउंड आती है। तो देखिए, इस पर जो जाली लगी हुई है दोस्तों, यह जो है डस्ट से पूरी तरह से ख़राब हो जाती है। मतलब डस्ट इसमें इतना भर जाती है दोस्तों कि अंदर से आने वाली साउंड को बाहर वो आने ही नहीं देती है, जिसके कारण क्या होता है दोस्तों कि हमें साउंड बहुत कम सुनाई देती है। देखिए दोस्तों, तो इस पर्दे को पहले हम लोग हटा देंगे चिमटे की मदद से। ठीक है दोस्तों, अब क्या करेंगे, देखिए दोस्तों, एक पर्दा यहाँ भी लगा हुआ है, इसको भी हम लोग रिमूव कर लेंगे। ठीक है, चिमटे की मदद से इसको भी रिमूव कर लेंगे। क्या होता है दोस्तों, इस पर्दे में बहुत सारे डस्ट जम जाते हैं, जिसके कारण स्पीकर का साउंड जो है दोस्तों वो बाहर नहीं आ पाता है। ठीक है, जिसके कारण जो है हमें बहुत ही कम सुनाई देती है और हमें लगता है कि स्पीकर ख़राब हो गया है। लेकिन सच में यह है दोस्तों कि यह पर्दा जो है हमारे स्पीकर के साउंड को रोकता है और हमें कम सुनाई देती है, लेकिन हमारा स्पीकर जो है दोस्तों वो सही रहता है, पर हमें लगता है कि स्पीकर ख़राब हो गया है। ठीक है दोस्तों, तो अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखिए। अब क्या करेंगे दोस्तों, एक छोटा सा कॉटन कपड़ा ले लेंगे और इसी साइज का एक कट करेंगे कैंची से। जिस तरह हम लोगों ने स्पीकर के पर्दे को उखाड़ा है, अब देख सकते हैं उसी साइज का इस कॉटन के कपड़े को कट कर लेंगे। देखिए, सेम टू सेम हमने कट कर लिया है इस पर्दे को। अब इस पर्दे को यहाँ पर हम लोग सेट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो सेट करने से पहले इस पर हम लोग ग्लू लगाएंगे। देखिए दोस्तों, ये ग्लू है, पेस्ट करने वाला ग्लू है, तो इस पर हम लोग स्पीकर के साइड में हल्का सा ग्लू लगा देंगे अच्छी तरह से। ठीक है, अब क्या करेंगे, इस पर्दे को चिमटे की मदद से इस पर बराबर से लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, और अच्छा से साइड
इसे पेस्ट कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से इस पर बैठ जाए। ठीक है दोस्तों, पर्दा अच्छी तरह से बैठ गया है। अब क्या होगा दोस्तों, अब हमारे स्पीकर का साउंड जो है अच्छी तरह से बाहर आ सकता है। और इस पर्दे को मैंने इसलिए लगा दिया है दोस्तों कि फिर से कोई डस्ट स्पीकर के अंदर ना चला जाए, क्योंकि अगर स्पीकर के अंदर डस्ट चला गया दोस्तों तो आपका साउंड जो है, मतलब स्पीकर जो है फिर पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा। फिर इस तरह से आपको पर्दा लगा के, मतलब इस तरह से आपको कॉटन लगा के भी वो ठीक नहीं हो पाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब इसको हम फ़ोन में फिट कर दिए हैं और फटाफट स्क्रू लगा दे रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो फटाफट स्क्रू लगा लेंगे। चलिए दोस्तों, स्क्रू लग गया। अब क्या करेंगे दोस्तों, ये बैक पैनल का जो ग्लास है उसको अच्छी तरह से इस पर पेस्ट कर देंगे, क्योंकि एक स्क्रू छूट गया था और है उसको बढ़िया से पहले सारे स्क्रू को कस लेंगे दोस्तों, ताकि जो है स्पीकर जो है अच्छी तरह से इस फ़ोन में फिट हो जाए। अब बैक पैनल का ग्लास जो है दोस्तों उसको लगाएंगे। देखिए यहाँ पर हम लोग स्पीकर चेक कर लेते हैं दोस्तों। स्पीकर का साउंड बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा दोस्तों, क्योंकि मैंने इस वीडियो के ऑडियो को डब किया है, इसीलिए आपको सुनाई नहीं दे रहा होगा। लेकिन हमारा साउंड जो है दोस्तों 100% ठीक हो चुका है। तो इसी तरह से आप अपने स्पीकर को रिपेयर कर सकते हैं। चलिए अब इसके बैक पैनल को हम लोग अच्छी तरह से पेस्टिंग कर देते हैं ग्लू की मदद से। ठीक है दोस्तों, चारों तरफ पेस्ट लगा के इसे इसी तरह से अच्छी तरह से पेस्ट कर देंगे। ठीक है, और उसके बाद गार्डर की मदद से इसे अच्छी तरह से बांध देंगे ताकि ये अच्छी तरह से पकड़ ले, और कम से कम 1 घंटे तक इसे इसी तरह छोड़ देंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से स्पीकर रिपेयर करते हैं अगर आपका साउंड कम हो गया है तो। ठीक है दोस्तों, इसमें स्पीकर भी नहीं लगा और हम लोग का स्पीकर बन गया। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।